Okay guys, now we will discuss about the Human Genome Project, the methodology. How does it work? Work कैसे करता है Human Genome Project? ये जानने के लिए कि हमारे body के अंदर किस तरीके से functions हो रहे हैं, हमारी particular cells कितनी cells हैं, किस तरीके से function कर रहे हैं, okay? या फिर हम कह सकते हैं कि हम किस तरीके से functions कर रहे हैं. तो if we will talk about the function, then we have to go inside the cells. Inside the cell there is a nucleus, okay? Inside the nucleus there are 46 chromosomes. Means 23 pairs of chromosomes are there, and we will discuss about the each chromosome. Now I'm not discussing, but we have discussed into the Human Genome Project about the 46 chromosomes. Okay, now we will take a one chromosome. Inside one chromosome there is a DNA. Inside DNA there is a gene. Inside genes there are so many base pairs of nucleotides. We have to sequence these nucleotides. Okay, इनको हमें sequence करना है. Now we will take a cell. हमने cell ले ली and vector. याद रखना, remember it. We will take a yeast artificial chromosome vector और the bacterial artificial chromosome vector. हमने yeast artificial chromosome, bacterial artificial chromosome vector ले लिया. अब क्या करेंगे हम अपने cell का? We will break down by the homogenization method. We will break down our cells जिससे हमारा DNA बाहर निकल आएगा. DNA will be released outside. अब इस DNA को हम कट करेंगे restriction into nucleus. बाद में restriction into nucleus it will be cut और इसके कई सारे fragments बन जाएंगे. So many fragments will produce then a vector. Vector का क्या करेंगे? Same जो restriction into nucleus से हमने अपने desired DNA को clip किया था, छोटे-छोटे fragments बनाएंगे. Same restriction into nucleus use करेंगे vector को cut करने के लिए, जिससे vector cut हो जाएगा and the हमारे जो fragments बने थे, छोटे-छोटे fragments जो बने थे, हम with the help of DNA ligase enzyme we will introduce our fragments inside the vector. ये देखिए, अब ये वाले fragments जो हमारे कटे हुए थे by the restriction into nucleus, ये वाले fragments हमने vector अपने BAC अगर YAC generally we use YAC, okay, इस artificial chromosome, but मैंने example के लिए BAC use किया, bacterial artificial chromosomes. अब हमने अपना desired gene ligate करा दिया inside vector. अब हमारा recombinant vector बन चुका है. अब इसका क्या करेंगे, हमें ये transform कराना है, किसके अंदर, bacteria के अंदर या yeast के अंदर. मैंने bacteria का example लिया है, ठीक है. Then we have to transform our desired vector or our desired gene inside the bacteria. अब इसके लिए process है, transformation process. There are so many transformation process, 6 or 7, physically, chemically, okay. तो we will not discuss about the transformation method. अब हमारा जो genetic material था, okay, recombinant vector तो था, हमारा bacteria के अंदर transform हो चुका है. तो अब bacteria self ही उसकी replica बनाएगा, मतलब replication करेगा. So many copies will be formed the bacteria automatically, okay. तो 1 copy, 2 copy, 4 copy, so many copies means the cloning will be done. After cloning, जब हमारे पास काफी ज्यादा अमाउंट में हमारे पास हमारा डिजायर्ड जीन आ जाएगा, देन व्हाट विल वी डू, वी विल डू सीक्वेंसिंग. अब हमने सीक्वेंसिंग कर लेनी है, ओके. देन हमारा जो बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम है, रिकॉम्बिनेंट जो है अंदर, ठीक है, अब कई सारा बहुत सारा अमाउंट बन चुका है. अब बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम को हम डाइजेस्ट करेंगे, मींस द फ्रैगमेंट्स करेंगे, छोटे-छोटे फ्रैगमेंट्स बनाएंगे उसके. हमने फ्रैगमेंट्स कर चुके हैं, तो आफ्टर फ्रैगमेंटिंग वी हैव टू आइडेंटिफाई, मैपिंग करने के बाद, आइडेंटिफाई करने के बाद पर्टिकुलर लोकेशन एक्सेट्रा, देन इन फ्रैगमेंट्स को हम अगेन डाइजेस्ट करेंगे, अगेन छोटे-छोटे पीसेस में कन्वर्ट करेंगे. देन जब छोटे-छोटे पीसेस और बन जाएंगे, देन वी कैन सीक्वेंस आवर फ्रैगमेंट्स ऑन द बेसिस ऑफ ओवरलैपिंग, फ्रॉम इनकी ओवरलैपिंग करा के इनको आसानी से सीक्वेंस कर सकते हैं. तो गाइस वेरी सिंपल, सेल ने वेक्टर लिया, सेल के अंदर क्रोमोसोम ब्रेक किया, सेल को डीएनए बाहर आ गया, डीएनए को रेस्ट्रिक्शन एंडो न्यूक्लियस से क्लिप किया, छोटे-छोटे फ्रैगमेंट्स बनाए, वेक्टर लिया, वेक्टर को कट किया सेम रेस्ट्रिक्शन एंडो न्यूक्लियस से जैसे हमने डीएनए को कट किया था. अब इसको हमने लाइगेट कराया, इसको हमने वेक्टर बनाया, अब फिर इसे हमने ट्रांसफॉर्म किया ट्रांसफॉर्मेशन मेथड से, ओके. फिर इसको हमने बैक्टीरिया के अंदर ट्रांसफॉर्म करी, हम यीस्ट के अंदर भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने एग्जांपल बैक्टीरिया का लिया है. इस गाइस एक और चीज नोट, इस वाली जगह तक, मतलब इस प्रोसेस तक इसको हम जीनोमिक लाइब्रेरी बना सकते हैं इस प्रोसेस से, ओके, वो अलग है. फिर हमारे बैक्टीरिया के अंदर हमारा पर्टिकुलर डीएनए इंट्रोड्यूस हो चुका है, फिर उसकी हम करेंगे सीक्वेंसिंग. कब? जब हमारे बहुत सारे क्लोन्स बन जाएंगे, रेप्लिका बन जाएगा, रेप्लिकेशन होने के बाद बैक्टीरिया ऑटोमेटिकली उसको रेप्लिकेट करेगा, सो मैनी कॉपीज प्रोड्यूस कर लेगा, फिर उसकी सीक्वेंसिंग करेंगे, बैक्टीरिया आर्टिफिशियल क्रोमोसोम को हम डाइजेस्ट कराएंगे छोटे-छोटे फ्रैगमेंट्स में, उसको हम तोड़ देंगे या फिर ब्रेक कर देंगे, स्मॉल पीसेस हमको मिल जाएंगे. आफ्टर दिस वी विल आइडेंटिफाई, मैपिंग करने के बाद एग्जैक्ट लोकेशन पता होने के बाद
फिर उसको हम सीक्वेंस करेंगे, ओवरलैपिंग करके हम उनकी सीक्वेंसिंग करते हैं। तो गाइज इट्स ऑल अबाउट द ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट। अगर आपको मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी हो या फिर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, मुझे पता है आप और लोगों के भी लाइक करते हो, सब्सक्राइब करते हो चैनल, मेरी भी सब्सक्राइब कर लो ना।